इस वीडियो में 10 क्वेश्चंस के आंसर दिए गए हैं जो मोस्टली इंटरव्यू में पूछ लिए जाते हैं। आप भी अपने आंसर्स को राइट आंसर से कंपेयर कीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। कंप्रेशर को रेफ्रिजरेशन सिस्टम में क्यों यूज़ किया जाता है? ऑप्शन ए, रेफ्रिजरेंट का प्रेशर बढ़ाने के लिए। ऑप्शन बी, रेफ्रिजरेंट का टेम्परेचर बढ़ाने के लिए। ऑप्शन सी, ए और बी दोनों। एंड द राइट आंसर इज सी। किस पार्ट को वेपर कंप्रेशन सिस्टम का दिल बोला जाता है? ऑप्शन ए, कंप्रेसर। ऑप्शन बी, एवापोरेटर। ऑप्शन सी, कंडेंसर। एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन ए, कंप्रेसर। कंडेंसर का यूज़ रेफ्रिजरेशन सिस्टम में क्यों किया जाता है? ऑप्शन ए, रेफ्रिजरेंट के प्रेशर को बढ़ाने के लिए। ऑप्शन बी, रेफ्रिजरेंट में से हीट को रिमूव करने के लिए। ऑप्शन सी, रेफ्रिजरेंट के टेम्परेचर को बढ़ाने के लिए। एंड द राइट आंसर इज बी, रेफ्रिजरेंट की हीट को रिमूव करने के लिए। पिस्टन को किस कंप्रेसर में यूज़ किया जाता है? ऑप्शन ए, रोटरी कंप्रेसर। ऑप्शन बी, सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेसर। ऑप्शन सी, रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर। एंड द राइट आंसर इज रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर। इनमें से कौन सा पार्ट रेफ्रिजरेंट के फ्लो को कंट्रोल करता है? ऑप्शन ए, एक्सपेंशन वाल्व। ऑप्शन बी, एक्यूमुलेटर। ऑप्शन सी, एवापोरेटर। एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन ए, एक्सपेंशन वाल्व। कंडेंसर कितने टाइप के होते हैं? ऑप्शन ए, 2 प्रकार के। ऑप्शन बी, 3 प्रकार के। ऑप्शन सी, 4 प्रकार के। एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन बी, 3 प्रकार के। कैपिलरी ट्यूब को एक्सपेंशन डिवाइस के तौर पे किस मशीन में यूज़ किया जाता है? ऑप्शन ए, रेफ्रिजरेटर। ऑप्शन बी, वाटर कूलर। ऑप्शन सी, ए और बी दोनों। एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन सी। लिथियम ब्रोमाइड को वेपर अब्जॉर्प्शन मशीन में किस तौर पे यूज़ किया जाता है? ऑप्शन ए, अब्जॉर्बेंट। ऑप्शन बी, रेफ्रिजरेंट। ऑप्शन सी, ए और बी दोनों। एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन ए, अब्जॉर्बेंट। एक्सपेंशन डिवाइस कौन से 2 पार्ट्स के बीच में लगा होता है? ऑप्शन ए, कंप्रेसर और कंडेंसर के। ऑप्शन बी, कंडेंसर और रिसीवर के। ऑप्शन सी, रिसीवर और एवापोरेटर के। एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन सी, रिसीवर और एवापोरेटर के। एयर कंडीशनर की कंडेंसर कॉइल किस मटेरियल की बनी होती है? ऑप्शन ए, कॉपर। ऑप्शन बी, एल्युमिनियम। ऑप्शन सी, ए और बी दोनों। एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन सी, ए और बी दोनों।